historic moment for me, and I very sincerely feel extremely blessed to be part of this divine function, and I strongly feel proud of you. It is beyond my linguistic abilities to express my happiness at being part of this function, and I feel really proud of all of you, the young guys who have come to this function. When I came to this function, I asked them, how did this youth club of ISKCON bring these young guys to this function? Did you organize it with some other factors? But when I was told that each one of you paid 200 rupees to get yourself registered to be part of this function, I tell you, I really feel proud of the youth of this country. And for me, I think for the health minister of the country, nothing can give him more happiness and satisfaction and contentment than the fact that in the capital of India, almost 15,000 young people are participating with full vigor and full enthusiasm. A function where they are pledging themselves that they want to be part of a addiction-free India. And 15,000 youth of my country, young boys and girls, and they are all here. They are pledging. What can be the greater thing? What can be more divine than this for the country and for the whole world? I think the most important thing are values for anyone. And organizations like ISKCON, with the blessings of Lord Krishna, delivered to us by our Bhakti Vedanta Prabhupada ji, will always remain indebted to them. If all these people here, all the young members of the society, are spending the day here only listening to the value systems, only listening to how we will get the society addiction free, I think the whole world looks at you with lot of hopes. And with these few words, I once again pray to God for your huge success. Thank you so much for having a patient hearing. तो आज आप देखते हैं कि समाज में नशीलू चीज़ों के प्रति बहुत गहरा आकर्षण है और भारत में लगभग 75% लोग हैं नशे की चीज़ों में जुड़ा हुआ है और आपका जो दिल्ली शहर है विश्व में तीसरे नंबर पर है नशीलू पदार्थों के विषय में। तो इसे क्या होता है, जैसे आप सुन बैठे हो, इसके द्वारा बुद्धि पर असर पड़ता है और जब बुद्धि पर असर पड़ता है तो पूरे शरीर पर असर पड़ता है। तो इसलिए समाज के सुधार के लिए ये आवश्यक है कि हम लोगों को नशीलू कार्यों से मुक्त करें। इसीलिए आज 15,000 अगर यूथ आप बैठे हुए हैं यहाँ पर, तो आपका रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। इसीलिए मैं आपको धन्यवाद ज्ञापन करना चाहता हूँ कि आप लोग यहाँ पे आए हैं और इस मुद्दे को समझ रहे हैं। और हर व्यक्ति, हर युवा जो यहाँ बैठा है वो अकेला नहीं है। हर युवा जो यहाँ बैठा है, कम से कम उसके 5 या 10 दोस्त या 5 परिवार वाले बाहर हैं। यानी आप जब जा रहे हैं, आप अपने आप को मल्टीप्लाई कर रहे हैं 5 से 10 से। यानी अगर ये 15,000 है, तो मैं मान के चल रहा हूँ कि जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ ड्रग्स के बारे में, वो सिर्फ 15,000 यूथ से बात नहीं कर रहा हूँ। मल्टीप्लाई 5 से करिए और हर 5 व्यक्ति के 10 और दोस्त होंगे तो उससे मल्टीप्लाई करिए। तो लाखों लोग इस रूम में तो आज बैठे हुए इस हॉल में। I am pleased to learn that a mega youth festival, Udgar,
an expression of goodness and joy is being held under the aegis of International Society for Krishna Consciousness, ISKCON, Youth Forum. The theme of the festival, Addiction Free India, is of significance and relevance for the youth. In today's world, the youth in stress and depression can easily fall prey to drugs. Addiction or drugs damages the body, mind and spirit and can lead to complete erosion of the potential of the youth. It also poses a threat to the security of the society. The festival will bring together like-minded youth to work towards building an addiction-free India. See, such a festival like Udgar, these help in sensitizing the youth towards the problem. I very much appreciated the festival because we got so many young people together, and I think we were successful in placing seeds in their hearts that will grow eventually into a tree which will produce beautiful fruits in the life of these people. युवक तो सुशिक्षित हो रहे हैं किंतु सुसंस्कृत होना जरूरी है इस उद्गार फेस्टिवल में वो सुसंस्कृत होना या नॉट जस्ट हाईली एजुकेटेड बट कल्चर्ड कल्चर जो मिस हो रहा है आजकल उसको सिखाने का समझाने का टू गेट दैट अक्रॉस इस उद्गार फेस्टिवल के माध्यम से करने का प्रयास किया सर आई थिंक पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा युवा शक्ति की ताकत भारत के पास है वो युवाओं को अच्छा संस्कारित करके उनको धार्मिक ज्ञान देने के लिए और नई दिशा देने के लिए उद्गार का इस प्रकार का कार्यक्रम बहुत उपयोगी है The message which is being given to the youth, it is in strengthening my belief that youth should be told at the right time how they should conduct in their life. And such programs definitely affect and put a very strong imprint on their mind, which affects their behavior, their thinking, their ability to pursue the goals in the life. It can help the youth because it gives them a positive message to shun the abuse of drugs and put their energies in positive and creative aspects of life. जहाँ तक इस फेस्टिवल की उपयोगिता के सवाल है यह सिर्फ भारत के युवाओं के लिए ही उपयोगी नहीं है यह विश्व स्तरीय पर इसका उपयोग है मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मेरे लिए कल भी करा दो तो मैं कल भी रेडी हूं विद सेम जोश मैं भोपाल से हूं मैं सिर्फ स्पेशली सिर्फ उद्गार इवेंट के लिए आया हूं भोपाल सिर्फ एक दिन के लिए मुरादाबाद से बिलोंग करता हूं और मैं इतनी दूर से 160 किलोमीटर का सफर तय करने सिर्फ इसलिए आया हूं क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में इतने बड़े प्रोग्राम में कभी पार्टिसिपेट नहीं किया के लिए झारखंड से आया हूं स्पेशली मैंने पिछले साल का वीडियो यूट्यूब पे देखा था इसके माध्यम से मैं यहाँ पहुँचा आज के कार्यक्रम का मूल उद्देश्य यह है कि हम सब मिलकर प्रयास करें कि लोग नशीली चीजों से बिल्कुल मुक्त हो जाएं। तो क्या कारण है और कैसे यह संभव हो पाएगा भगवद गीता के तीसरे अध्याय में अर्जुन ने पूछा क्या कारण है कि हम जानते हुए भी गलत काम करते हैं और हम गलत कामों में जुड़ जाते हैं भगवान ने उत्तर में कहा काम काम कैसे क्रोध ऐसे राजगुण से मूल भवा ये कामा कारण हम जानते हुए गलत कामों में जुड़ जाते हैं फिर आगे भगवान कहते हैं ज्ञान की तलवार से इसे दूर करो There are so many harmful side effects that we can't think that drugs are giving happiness. Drugs are killing you. There is a very well-known understanding throughout the cultures of mankind that happiness is something that lies inside of us. And meditation is a very, very secure and safe road to the inner happiness within every one of us. We're certainly not the first people or the first time or the first civilizations to look for joy. So joy, the Bhagavad Gita explains, comes from knowledge, comes from wisdom. What is that knowledge? Knowing that we're spiritual beings
And whatever type of addictive behavior we experience in this world, it actually can't satisfy us. Like a fish out of water. A fish is a creature of the water. It needs to be in the water, or it can never be happy. So similarly, we're spiritual beings. कैसे लोगों को प्रेरित किया जाए कि वो ड्रग्स की तरफ सोचे ही ना, ड्रग्स को ले ही ना. इसीलिए प्रिवेंशन की बात बहुत आजकल काफी जोर से एम्फसाइज किया जा रहा है. तो इसीलिए बहुत जरूरत है कि प्रिवेंशन यानी ड्रग यूजर को ही ना लाया जाए, ड्रग यूज ही ना करना शुरू करें, और अगर ले लेते हैं तो हार्मफुल स्टेज के आने से पहले ही उनको वापस ले लिया जाए. और वो सब तभी संभव है जब पूरा का पूरा समाज एक साथ एकजुट होगा, खड़ा होगा और बोलेगा कि नहीं, हम साथ हैं तुम्हारे. क्या आप जानते हैं कि सबसे कॉमन ड्रग कौन सी है? ये अल्कोहल या कैनाबिस या ओपियोइड्स नहीं है. सबसे कॉमन है टोबैको, तंबाकू. तंबाकू और स्मोकिंग, तंबाकू का जो पान मसाला आता है तंबाकू के साथ, गुटखा, ये सबसे कॉमन ड्रग है. आई वुड से दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम. इट्स ओनली फॉर द रीजन टुडेस यूथ, दे आर मे बी आई थिंक अवे फ्रॉम द पेरेंट्स एंड द कंट्रोल्स एंड चेक्स आर नॉट there to the extent which is supposed to be in the hostels or in some accommodation. And plus, of course, they are lured by their senior students, which again is a big problem. And all these things have been really well addressed by Udgar. I would say this is one of the best programs. ऐसे events में आके ही थोड़े से आप अपने आप को motivate कर सकते हो कि आप तंबाकू free उसको आगे बढ़ सको life से. This is something unique. It is something different, and this is a need of an hour. ये काफी तरीके से youth की आजकल की drug addiction है, depression है, particularly youths के बीच में. तो वो इससे बाहर आने में बहुत हेल्प करेगा. इसे बहुत कुछ सीखने को मिला. मैं भी थोड़ा सा तंबाकू वगैरह सेवन करता हूँ और कोशिश करूँगा कि इस प्रोग्राम से इंस्पायर होकर कुछ सुधार कर सकूँ. मैं आज प्रण लेता हूँ कि आज से मैं ड्रिंक नहीं करूँगा, ना अपने दोस्तों को करने दूंगा. सभी को ये बताऊंगा ड्रिंक नहीं करना चाहिए. इंडियन यूथ भटकता जा रहा है और कहीं ना कहीं ये चीज़ होनी भी चाहिए. ऐसे बड़े इवेंट ऑर्गेनाइज होने चाहिए जिससे यूथ को एक डायरेक्शन मिले. आप जो कृष्णा टीम है उसको नोबेल प्राइज मिलना चाहिए ऐसे काम के लिए, बिकॉज यू आर मेकिंग द वर्ल्ड एडिक्शन फ्री. वी वॉन्ट इंडिया एडिक्शन फ्री. ये जो इस्कॉन का ये जो प्रयास है बहुत ही सुंदर है. जो हमारी नई पीढ़ी है नशे से कैसे बचे, तो नशे से बचना और हम कंस्ट्रक्टिव वर्क में लगना ये एक बहुत बड़ी यूथ के सामने चुनौती भी है, जिम्मेदारी भी है, और इस्कॉन इसमें अपनी भूमिका बहुत अच्छी तरह निभा रहा है. रिहैबिलिटेशन इज डन बाय नाउ ISKCON in a very big way. I wish this program is taken forward to all the institutions in the country. Could be the colleges, even right from high schools. I think this has to get spread. We are in a good time today, and I can see that the power of Lord Krishna through ISKCON is truly working. Youth is totally confused. They want to do something extra, but where and how they can do it, this is the biggest question in front of them. That's why ISKCON is playing as a bridge. So I am thankful to ISKCON, especially they are doing for the youth. पहली बार आए, हमने ISKCON के बारे में सुना बहुत था, लेकिन हमने आज देखा है अच्छी तरीके से, और हम आगे भी इसी तरीके से आएंगे. आपने इसका यूथ फ्रॉम दिल्ली का एक वीडियो देखा आज, जिसमें 5 भक्तों ने कहा किस प्रकार वो नशीलू चीज़ों को लेते थे पहले, पर अब उन्होंने लेना बंद कर दिया. तो ISKCON संस्था का मूल उद्देश्य यह है कि समाज में ऐसी शिक्षा दी जाए जिसके द्वारा सब सुख प्राप्त कर सकें.
They should continue organizing such programs on a periodic basis. Keep helping your young people. The world's yours. My generation, our time is coming to the end. Learn from the wisdom of the past and carry it forward. It's much needed. It's very much needed. बहुत थैंक्स करना चाहूँगा इस्कॉन यूथ फोरम को जिन्होंने आयोजित कराया और मैं जल्दी से जल्दी उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जल्दी से जल्दी इसको दोबारा आयोजित कराएं। I think the whole organization was wonderful. From the entry to invite, it was very seamless. और इतना अनुशासित इतना अच्छा कार्यक्रम यहाँ पर होता है जो स्वयं प्रेरणा से जब लोग आते हैं तो निश्चित प्रेरणा लेकर जाते हैं। मैंने ये देखा कि पग पग पर अत्यंत उत्तम व्यवस्था है, हर प्रकार से एक्सलेंट कहा जाएगा इसको। सबसे अच्छा था कि इतने सारा यूथ एक स्पिरिचुअल इवेंट के लिए ये एक साथ इकट्ठा हुआ, ये बहुत अच्छा लगा। इट वाज अ रियली वंडरफुल इवेंट। अबाउट 15,000 पीपल ऑड पीपल हैव अटेंडेड दिस फंक्शन एंड दिस इज डेफिनेटली अ वैल्यू एडिशन इन देयर लाइफ दिस टुडेज फंक्शन। मैंने पिछले 9 दिन से व्रत में हूँ लेकिन यहाँ ऐसा महसूस नहीं हो रहा है मुझे कि मैं खाना नहीं खाया हूँ, मतलब इस तरीके से, क्योंकि इतना बड़ा ये मेगा फेस्ट हुआ है। मैंने कभी इतना बड़ा इवेंट कभी देखा ही नहीं है। सब कुछ छोड़ के पिछले संडे निकाल के सिर्फ ये देखने आया हूँ कि भाई क्या इवेंट है यार ये चीज़।